दोस्तों, यह है पतंजलि का स्वासारी क्वाथ। इसका उपयोग हम लोग कफ, कोल्ड और अस्थमा, दमा जैसे रोगों में किया जाता है। यह खांसी, सर्दी, सिर दर्द, साइनस, छींक आने जैसी समस्याओं में भी काफ़ी लाभकारी है। अगर आपको बार बार खांसी की समस्या हो रही है, गले में खराश है, श्वास नली में सूजन हो गई हो, तो भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। यह श्वास नली में जमे कफ को या फिर फेफड़े में जमे कफ को बाहर निकालने में मदद करता है। यह स्वासारी क्वाथ बहुत ही लाभकारी है। इसकी इंग्रेडिएंट की बात करें तो इसमें मुख्यतः मुलेठी, काला अडूसा, सफ़ेद बासाका, काली मिर्च, इलायची, दालचीनी, अदरक, तेजपत्र, लौंग, सौंठ, तुलसी, छोटी पीपली इत्यादि मिला होता है। इसका उपयोग आप इसे 5 से 10 ग्राम क्वाथ को 400 ml पानी में लेके पकाना है। इसे तब तक पकाना है जब तक कि पानी हमारा 100 ml रह ना जाए। जब पानी 100 ml रह जाएगा तो इसे ठंडा करके छान लेना है। फिर खाली पेट सुबह और शाम खाने से पहले आधा घंटा या 1 घंटा पहले इसे लेना है। तो दोस्तों, यह थी इस प्रोडक्ट के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। अगर आप चाहते हैं कि ऐसे ही और भी प्रोडक्ट के बारे में जानकारी मिलती रहे, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें